दोस्तों सोचिए क्या हो अगर किसी उड़ते हुए हवाई जहाज़ पर आकाशीय बिजली गिर जाए तो क्या हवाई जहाज़ नीचे गिर जाएगा? नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। दरअसल हवाई जहाज़ ड्यूराल्यूमिन के बनाए जाते हैं जो एल्यूमिनियम का एलॉय होता है और इसकी हवाई जहाज़ पर एक चिकनी पेंटिंग की जाती है ताकि जब भी कोई आकाशीय बिजली गिरे तो वह हवाई जहाज़ के चारों ओर फैल जाए। और एरोप्लेन के राउंड शेप होने के कारण आकाशीय बिजली हवाई जहाज़ के नीचे की तरफ चली जाती है। इसी वजह से हवाई जहाज़ पर आकाशीय बिजली गिरने का कोई असर नहीं होता है और अंदर बैठे पैसेंजर को ये पता भी नहीं चलता है कि हवाई जहाज़ पर आकाशीय बिजली गिरी थी। अच्छा।